أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم وغاصبين حقوقهم من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين وهو قوله الحق وأصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب سے پہلے آپ حضرات کی خدمت میں ہفتہ وحدت کی تبریک اور تہنیت اور مبارکباد پیش کرتا ہوں. زانی گرامی، جس طرح سے آپ حضرات مستحضر ہیں کہ ہم جس مبارک مہینے میں، جس مقدس مہینے میں زندگی گزار رہے ہیں، وہ ربیع الاول کا مقدس مہینہ ہے، اور جس ایام میں ہم زندگی گزار رہے ہیں یہ 12 ربیع الاول سے 17 ربیع الاول کو ہفتہ وحدت کے مناسبت سے اور اس عنوان سے منایا جاتا ہے. ایک چھوٹی سی وضاحت آپ کو ہفتہ وحدت کے بارے میں، کہ ہفتہ وحدت حضرت امام خمینی علیہ الرحمہ کی جانب سے امت مسلمہ کو متحد اور یونیٹی کے لیے ایک بہترین اقدام کیا گیا تھا، کیونکہ امام خمینی کے نزدیک، امام خمینی علیہ الرحمہ ارشاد فرماتے ہیں کہ شیعہ اور سنی اسلام کے دو عظیم بازو ہیں. بلکہ آیت اللہ سیستانی علیہ الرحمہ ارشاد فرماتے ہیں رضوان اللہ تعالیٰ کہ سنی ہمارے بھائی ہیں، صرف بھائی نہیں بلکہ وہ ہمارے نفس و جان ہیں، سنی ہمارے نفس و جان ہیں. اس لیے امام خمینی نے جو ہمیں ایک بہترین عنوان دیا ہے، ایک ہفتہ وحدت کے نام سے، صحیح میں ایک بہت بہترین نعمت ہے کہ اگر اسے صرف ایران اسلامی میں ہی نہیں بلکہ ساری اسلامی دنیا میں ہفتہ وحدت کے نام سے جانا جاتا ہے، اور ہو بھی کیوں نہ، وہ سرور کائنات کہ جو جس نے انسانیت کو غلامی کی زنجیریت سے اٹھا کر عبدیت کے معراج تک پہنچا دیا، اس کا حق بنتا ہے کہ 7 روز اس کی ولادت کے جشن منایا جائے، حق بنتا ہے کہ اس کی تمہید اور اس کی تجلیل کی جائے ہفتے بھر تک، یہ اس کا حق بنتا ہے، اور کیوں نہ ہو. زانی محترم، اور کچھ روز بعد جو شیعوں کے نزدیک ولادت حضرت نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنے والی ہے، اس کے پیشہ پیش آپ کو پہلی تبریک اور تہنیت اور مبارکباد پیش کرتا ہوں. الغرض، زانی محترم، جس طرح سے آپ حضرات جانتے ہیں کہ یہ اخلاق کی ہمارے پہلی نشست ہے، پہلی کلاس ہے، کلاس اخلاق کے نام سے، اور انشاءاللہ المستعان آپ حضرات، یہ حسن اتفاق ہے کہ اخلاق کی کلاس بھی ہے اور ہفتہ وحدت کا سلسلہ بھی ہے. تو آج چاہتا ہوں کہ اخلاق کو سیرت پیغمبر کے عنوان سے آج آپ کے سامنے بیان کیا جائے. اخلاق پیغمبر کے عنوان سے جو آج ہماری کلاس رکھی گئی ہے، اس میں ہم دیکھیں گے کہ اخلاق کسے کہتے ہیں اور اخلاق کو نبی کریم نے کس طرح سے عروج بخشا ہے. سب سے پہلے تو اخلاق کے معنی، کہ اخلاق کہتے کسے ہیں، اخلاق یعنی ہوتا کیا ہے، اخلاق کی میننگ کیا ہوتے ہیں. تو دوستان گرامی، اخلاق یعنی ہوتا ہے، اخلاق بنا ہے عربی کے لفظ خلق سے، خلق خ لام اور قاف، خلق سے، حسن خلق جسے کہا جاتا ہے. اخلاق اگر خلق سے پڑھا جائے تو ایک الگ معنی دیتا ہے، اور اگر زبر کے ساتھ، خلق کے ساتھ پڑھا جائے تو ایک الگ معنی دیتا ہے.
खल्क यानी होता है खल्क यानी होता है इंसान की जाहिरी बनावट, यानी इंसान की खलकत, इंसान का पैदा होना इसे कहा जाता है, या इंसान की बाहरी शक्ल व सूरत, सजावट, उसका बेहतरीन होना, उसका अच्छा होना, उसका बुरा होना, इसे कहा जाता है खल्क। व अगर इसे खुल्क से लिया जाए तो इसके माना लगवियून ने कहा है, ज़बान शिनासान ने कहा है कि खुल्क यानी होता है इंसान के अंदरूनी सिफात, यानी इंसान के अंदर जो कमालात आसमानी, जो आसमानी सिफात, जो इलाही सिफात, जो रूह को पाकीज़ा करने वाले सिफात होते हैं, जो इंसान के अंदर, इंसान के वजूद के अंदर होते हैं, जिसकी वजह से इंसान का किरदार नुमाया होता है, उसे कहा जाता है खुल्क। और इसे ही अरबी जबान में हुस्न खुल्क के नाम से ताबीर किया जाता है। और इसी के इल्म को, यानी किस तरह से इंसान अपने अंदर की परवरिश करे, इंसान जिस तरह से बाहर की परवरिश करता है, अपने जिस्म की परवरिश करता है, अपने जिस्म को संभालता है, अपने जिस्म को संवारता है, अपने जिस्म की सेहत का ख्याल करता है, बेहतरीन खाना खाता है ताकि उसके जिस्म को लगे, ताकि उसका जिस्म बेहतर हो जाए, अच्छे खाना खाते जाए ताकि उसका दिमाग बेहतर चले, वर्जिश करता है और दूसरे काम वगैरह करता है ताकि उसका जिस्म सलामत रहे। इसी तरीके से खुदावंद आलम ने एक इल्म को तायुन किया है जिसका नाम है खुल्क, इसका नाम है अखलाक। अखलाक हमें बताता है कि जिस तरीके से हम अपने जाहिरी आजा और जवारों को सुधारते हैं, संवारते हैं, जिस तरह से हम अपने जिस्म का और सेहत का ख्याल करते हैं, इसी तरीके से हमें अपने जिस्म के अंदर और रूहानियत, जो हमारे जिसकी वजह से हमारा जिस्म जिंदा है, रूह की तरबियत किस तरह से की जाए, ये हमें अखलाक बताता है। किस तरीके से हम अपनी रूह को बेहतर बनाएं, किस तरीके से हम अपनी रूह को मलकूती बनाएं, किस तरह से हम अपनी रूह को आसमानी बनाएं, किस तरह से हम अपनी रूह को ऐसा परवरिश कर दें, इस तरीके से हम अपनी रूह को इरफानी बना लें कि वह आलम इरफान पर जाकर खुद रूहों और बल्कि मलाइका से जाकर मुलाकात कर सके। क्यों? क्योंकि मलाइका भी मुजर्रद होते हैं और रूह भी मुजर्रद होते हैं। तो यह हमें अखलाक सिखाता है कि किस तरीके से हम अपनी रूह की परवरिश करें। कुछ अखलाक सिर्फ यही नहीं बताता कि सिर्फ हुस्न खुल्क यानी अच्छी सिफात के बारे में बहस नहीं करता, बल्कि अखलाक बुरी सिफात के बारे में भी बहस करता है। और अज़ीज़ान मोहतरम, अखलाक का बेहतरीन और जीता जागता अगर किसी को नमूना करार दिया जाए तो वो सिर्फ और सिर्फ एक ही जात है और उसका नाम है मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह अलैहि सलात व सलाम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। क्यों? क्योंकि आप वे अखलाक के पुतले और अखलाक के मुजस्मे हैं कि जिनके आपकी जात की तरह से आज तक ना कोई शख्स आया है और ना कयामत तक कोई आपकी शख्सियत की तरह से कोई उल्गू और नमूना बन के आ सकेगा। क्यों? क्योंकि आपका मकसद ही यही था। इस तरह से मैंने आपके सामने आए करीमा का तिलावत फरमाई थी, परवरदिगार आलम हमारा खालिक और हमारा मालिक, खुदाए कुद्दूस कुरान मजीद के सूरह जुमा में इरशाद फरमाता है कि हुवल्लज़ी बअथा फिल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व यज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लालिम मुबीन। के इस आयत का तर्जुमा भी अच्छे से याद रखिएगा कि हुवल्लज़ी बअथा फिल उम्मीयीन, कि जब जमाने गैबत थी, जब जमाने जाहिलियत थी, माफ कीजिएगा कि अरब में जब हर जगह जहालत थी, हर जगह गुमराहियत थी, हर इंसान परेशान और निगरान था कि ना कि आखिर हमारा पैदा करने वाला कौन है, आखिर हमारा बनाने वाला कौन है। वो इंसान जो मस्जूदे मलाइका था, कि जिसके सामने मलाइका और फरिश्तों ने सजदा किया था हजरत आदम की सूरत में, आज वही इंसान बरहना होकर मिट्टी और पत्थरों के सामने अपने मुकद्दस पेशानी को झुका रहा है। वो इंसान कि जिसने कभी फरिश्तों ने सजदा किया था, अपने खुदा को भुला बैठा था, वो खुदा की नेमत उज़्मा जिसे बेटी की सूरत, जिसे बेटी कहा जाता है, जो रहमत है, जब खुदा ने
बेटी को अपनी रहमत करार दिया है। और जब वो रहमत उस जमाने में किसी के पास पैदा होती थी तो उतनी बड़ी नेमत को जिंदा जमीन में दरगोर कर दिया करते थे। वो जमाना था कि जब बरहना होकर खाने खुदा खुदा बंदे आलम के घर का बरहना होकर तवाफ किया जाता था। वो जमाना था कि जब लोग एक छोटे से छोटी सी लड़ाई को नस्लो दर नस्ल उस लड़ाई को लड़ा करते थे। वो जमाना चल रहा था कि लेकिन अज़ीज़ मोहतरम एक जमाना वो भी आता है कि जब रहमतुल्लिल आलमीन का सूरज तुलू होता है। हाँ, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की विलादत होती है। आपकी विलादत होते ही कुछ आसार नमूदार होते हैं, कुछ ऐसे वाकयात नमूदार होते हैं कि बशरियत और इंसानियत ने अपनी आंखों से कभी ऐसे वाकयात नहीं देखे। खुद ये ईरान जो मजूसियों का गढ़ था, जिसे पारसी कहा जाता है, यहां पर सारे के सारे आतिश परस्त थे, यानी आग की पूजा करने वाले थे, आग को मानने वाले। देखिए कितना बड़ा तारीख का इनकलाब है कि वो जगह जो वो सरजमीन जो एक मजहब का गहवारा रह चुकी है, यानी इस जमीन पर इस ईरान इस्लामी में एक जमाना वो था कि सारे के सारे अफराद, सारी मिल्लत, सारी के सारी कौम आतिश परस्ती करती थी और आग की पूजा करती थी। लेकिन जमाने ने कैसी करवट ली, एक वो जमाना था और आज ये जमाना है कि जहां पे आज शियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की हुकूमत है। उस जमाने के दौर में जब ये आतिश परस्तों का मजहब था तो इन्होंने काशान और उसके नजदीक में कुछ जगह ऐसी थी, माबद बना के रखे थे, तो उसमें जो आग जला के रखी थी वो हजारों सालों से रोशन थी, कभी भी वो बुझती नहीं थी। उसमें इतना ज्यादा ईंधन डाला जाता था, इतना ज्यादा उसमें चीजें डाली जाती थी हर रोज, लकड़ियां और दूसरी चीजें, फला फला पता नहीं क्या क्या, तो वो उसे हजारों साल से उसे रोशन किए होते और छोटी मोटी नहीं बहुत बड़ी आग को रोशन किए हुए थे, कभी भी नहीं बुझ सकी। लेकिन जैसे ही नबी करीम इस दुनिया में तशरीफ लाते हैं, सबसे पहले कुफ्र की जो निशानी बना हुआ था वो तमगा और वो आग खामोश हो जाती है। दूसरी चीज, रूम जो ईसाइयत का गहवारा बना हुआ था, उसमें बड़े बड़े महलात बनाए हुए थे। नबी करीम की यहां विलादत हुई, वो महलात के बड़े बड़े कंगोरे जमीन जमीन बोस हो जाते हैं। खाने काबा जो खुदावंद आलम का घर कहलाया जाता है, खुदा का बैतुल्ला कहा जाता है, खुदा का घर कहलाया जाता है, जिसमें खुदा की इबादत होती है, उस खुदा के घर में अल्लाह के नाम पर, खुदा के नाम पर बुत रखे हुए थे। पता नहीं कितने किस्म के बुत थे, लात और मनात और उजा और फला फला। वो जैसे ही विलादत नबी करीम होती है, सारे के सारे बुत जेरे मुंह जमीन पर आकर गिर जाते हैं। दरिया सावा, एक दरिया है ईरान में, वो खुश्क हो जाता है और जमजम, आब जमजम जो नबी करीम की विलादत से पहले तक खुश्क हो चुका था, किसी कुछ बुनियादों के बना पर, जो नबी हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निशानी थी और जनाब हजरा की मेहनत की निशानी थी, वो जमजम खुश्क हो चुका था। यहां नबी करीम के पैर मुबारक जमीन पर आए और आबे जमजम फिर से अपना शीरीन और मुतबर्रिक पानी उगलना शुरू कर देता है और आबे जमजम फिर से चालू हो जाता है। ये कुछ बरकतें थी नबी करीम की विलादत की, जिसे एहरास कहा जाता है, जिसे सिफाते जो मोजज़ा कहलाते हैं। ये नबी करीम की विलादत की कुछ सिफात थी। अब इसके बाद नबी करीम ने वो अखलाक का मुजाहरा किया, वो ऐसे जमाने में हमारे नबी करीम जमीन करीम को भेजा गया था, इसलिए परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया, वल्लज़ी बाथा फिल उम्मीयीना, उसने जाहिलों के दरमियान फिल उम्मीयीना रसूलम मिनहुम, अपने रसूल को भेजा। क्यों भेजा? वल्लज़ी बाथा फिल उम्मीयीना, कुछ अहदाफ और कुछ मकासिद, मकसद के साथ, कुछ हदफ के साथ, कुछ एम बनाकर खुदावंद आलम ने रसूल करीम को दुनिया पर भेजा। कौन कौन से हदफ थे? पहला हदफ था हुवल्लज़ी बाथा फिल उम्मीयीन रसूल मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही। क्यों? सबसे पहला हदफ था यतलू अलैहिम आयातिही, अल्लाह की निशानियों की तिलावत करते थे। अल्लाह की निशानी कुछ लोग समझते हैं यतलू अलैहिम आयाती, अल्लाह की आयात की निशानी करते थे, यानी कुरान मजीद को पढ़ते थे। नहीं, कुरान तो उस वक्त तक नाजिल ही नहीं हुआ था, बल्कि नाजिल होना शुरू भी नहीं हुआ था।
क्या करते थे, अल्लतलु अलैहिम आयातिही, आयात सिर्फ कुरान में नहीं होते, आयात का माना होता है निशानी, आयत का मीनिंग ये होती है निशानी, यतलु अलैहिम आयातिही, क्योंकि वो जमाना था कि जो खुद वो इंसान, मैंने कहा जो वो इंसान मस्जूद मलाइका थे, मलाइका ने कभी कभी जिस इंसान को सजदा किया था वही इंसान खुद अपने हाथों से बनाए हुए मुजस्मों और लकड़ियों से तराशे गए बुतों की पूजा कर रहा था। वो घर जिसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने दस्ते मुबारक से तामीर किया था, उस घर में, उस बैतुल्लाह में बुत रखे हुए थे। वो जमाना था जब इंसान अपने आप को और अपने बनाने वाले को भूल चुका था, खुद अपने हाथों से बुत बनाता था और कहता था ये मेरा खालिक है, ये मुझे बनाने वाला है, मैंने इसे बनाया और इसने मुझे बनाया। ये कहां की मंतिक थी? अलबत्ता ये जहालत का जमाना था, वो दौर था। इसलिए नबी परवरदिगार आलम ने पहला हदफ नबियों का करार दिया, नबी आपका पहला हदफ और पहला मकसद क्या है, यतलू अलैहिम आयातिही, सबसे पहले जाओ और जाकर हमारी आयात की निशानियां, हमारे आयात की तिलावत करो। मैं कहूं लोग समझे कुरान आयात कौन सी, आयात यानी खुदा की निशानियों की तिलावत करो, इन्हें बताओ कि ये जो निशानियां तुम्हें दिख रही है जिंदगी की, ये अलामत जो दिख रही है इनका बनाने वाला कौन है, इन्हें जाकर बताओ ये जो आसमान तुम्हें नीलगुण आसमान दिखाई दे रहा है क्या ये इतना अजीब आसमान इन बुतों की करामत है, ये बुत जो अपने आप को हिला भी नहीं सकते इतने अजीम आसमान को बना सकते हैं, जो इतनी वसी जमीन को जिसके ऊपर तुम चल रहे हो क्या ये इन बुतों की करामत है, ये बुत जो अपने आप के इनकी नाक पर अगर मक्खी बैठ जाए तो ये मक्खी नहीं हटा सकते, क्या ये इतनी वसी जमीन को बना सकते हैं, ये शीरीन और ठंडा पानी जिसे तुम पीते हो तनावुल करते हो क्या तुम्हारे और तुम्हारे खुदाओं की बस की बात है कि तुम्हें ये पानी को जमीन में अगर चला जाए अगर खुश्क हो जाए तो वो आसमान से बरसा सके या किसी तरीके से पानी बना सके, नहीं ऐसा नहीं होता। इसलिए पहला हदफ करार दिया गया यतलू अलैहिम आयाते कि वो खुदा की निशानियों की तिलावत करते थे, बताते थे कि देखो ये अजीम समंदर की वसअत बता रही है कि इसका बनाने वाला है, ये आसमान की बुलंदी बता रही है कि इसका बनाने वाला है, ये हरे भरे शजर बता रहे हैं कि इसका बनाने वाला कौन है। जब इंसान उन निशानियों को देखेगा, मंतिक का एक कायदा है कि इंसान अपनी मालूमात की वजह से मजहूलात तक पहुंच सकता है, मजहूलात मालूमात यानी जो इंसान जानता है और मजहूलात यानी वो चीजें जो इंसान नहीं जानता। मिसाल के तौर पर अगर कहीं पर एक इंसान कहीं एक मैदान में चला जाए, कहीं जंगल में चला जाए, तो अगर वो दूर से धुआं उठता हुआ देखेगा तो वो खुद ब खुद समझ जाएगा कि वहां पर आग है। कैसे उसको कैसे पता चला कि वहां पर आग है, उसने तो धुआं देखा था, आग को तो नहीं, वो तो बहुत दूर है, कई किलोमीटर दूर है, उसने यहां बैठकर सिर्फ धुआं देखा था, उसे पता है धुआं, उसे पता था धुआं क्या होता है, उसने धुआं को देखा, धुआं उसकी मालूमात में पहुंचा। अब इसने अपनी इस छोटे एक मालूम से यानी धुएं की मालूम से उस नामालूम आग को पहचान लिया, कहा कि जब धुआं है तो आग का भी होना जरूरी है, ये लाजिम व मलजूम है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि धुआं हो और आग ना हो, धुआं की वजह होती है, धुआं इल्लत होता है आग की, अगर आग ना हो तो कभी धुआं पैदा ही नहीं हो सकता, बस यही है, इसे कहते हैं इल्लत व मालूल, यानी किस एक मालूम की वजह से मजहूलात को पहचानना। नबी करीम को पहला हदफ ये दिया परवरदिगार आलम ने यतलू अलैहिम आयातिही कि वो जाकर हमारी आयतों हमारी निशानियों को उनके सामने पैदा करते हैं, क्यों, क्योंकि खुदा ने यह बताया कि इंसान अपनी मालूमात के जरिए से मजहूलात तक पहुंचता, ठीक है ये मुझ तक नहीं पहुंचे, अपने खुदा तक नहीं पहुंचे, इन्हें मेरी चीजें बताओ, इन्हें मेरी खिलकत बताओ, इन्हें मेरी नेमतें गिनाओ, जब ये आसमान को देखेंगे तो जरूर गौर करेंगे, जरूर जब ये आसमान है तो इसके बनाने वाला भी है,
जब ये जमीन को देखेंगे तो ये कहेंगे जमीन है तो इसका बनाने वाला है। जब ये नेमतों को देखेंगे और उन्हें शुमार करेंगे तो यकीनन उस तक पहुंचेंगे, उसके बनाने वाले को पहुंचेंगे। और जब ये इस चीजों को मुकायसा करेंगे अपने बुतों से तो उनके पास हकीकत वाजे हो जाएगी कि जब ये अपने आप को नहीं बना सकते तो ये इतने बड़े अजीम कायनात को कैसे बनाएंगे। ला मोहला वो अपनी इस वजह से अपने हकीकी खुदा तक पहुंच जाएंगे। ये पहला हदफ था यतलू अलैहिम आयातिही, पहला और बहुत अजीम हदफ था, पहला मकसद था, यानी उनकी आयतों के यानी खुदा को पहचानवाना। ये हो गया, ठीक है, खुदा को पहचान लिया, इस्लाम को कबूल कर लिया। दूसरा हदफ था यतलू अलैहिम आयाति व युज़क्कीहिम, बहुत अजीम बहस। और आज की रात जो बहस है अखलाक की और अखलाक पैगंबर वो इसी के ऊपर है। व युज़क्कीहिम, और दूसरा हदफ था नबी करीम का कि वो इंसान के अंदर की तज़किया करते थे, उनके रूह का तज़किया करते थे, उनके रूह की ग़िज़ा का सामान मुहैया करते थे इंसान को। नबी करीम का पहला हदफ, दूसरा हदफ ये था कि वो इंसान साजी करके बताएं कि इंसान कैसे बनता है इंसान, क्योंकि अपने हदफ अपने आप को अपने मकासद भूल चुका था इंसान, ये भूल चुका था कि इंसान को जिंदगी कैसे करना चाहिए था इंसान। भूल ये तो जानता था कि उसे खाना खाना है, लेकिन ये नहीं जानता था कि उसे क्या खाना है। इंसान जानता था कि उसे जिंदगी गुजारना है, लेकिन ये भूल चुका था उसे किस तरीके से जिंदगी गुजारना है। यही नबी करीम ने आकर इंसानों को बताया कि इंसानों को जिंदगी किस तरीके से करना चाहिए। जमाना है जाहिलियत का जमाना, नबी करीम अपने मिशन में आगे बढ़ रहे हैं धीरे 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 धीरे। एक वो जमाना है, वो काफिर जो एक दूसरे काफिर पर भरोसा नहीं करते, दूसरे के ऊपर एतमाद नहीं करते, लेकिन हमारे नबी करीम नबी मुकद्दस ने उस जमाने जहालत में आकर उन काफिरों के दरमियान वैसी धाक बनाई थी अपने अखलाक की कि वही काफिर जो एक दूसरे के ऊपर भरोसा नहीं करते मोहम्मद को आकर सादिक को अमीन का लकब देते हैं, या मोहम्मद अंतल सादिक या मोहम्मद अंतल अमीन। ऐसे लोग, वो जमाना जब किसी के ऊपर भरोसा नहीं करता, वो काफिर अपनी अमानत लाकर नबी करीम की खिदमत में देते थे कि ए मोहम्मद ये हमारी अमानत है, तुमसे ज्यादा अमीन इस दुनिया में कोई नहीं। जब शहादत देना होती थी तो खुद नबी करीम को बुलाते थे कि या मोहम्मद अंत सादिक, ए नबी करीम, ए मोहम्मद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सच्चे हैं, आपके बराबर कोई सच्चा इस रूए जमीन पर मौजूद ही नहीं। वो काफिर जिन्हें अभी पता भी नहीं कि नबी हैं, लेकिन पता भी नहीं इससे पहले कि नबी की नबुवत का कलमा पढ़ते आपने नबी के अखलाक का कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। ऐसा किरदार बनाकर दिखाया था कुफ्फार मक्का के दरमियान नबी करीम ने कि लोग बेझिझक होकर नबी करीम पर भरोसा करना शुरू कर देते हैं। एक वो जमा अपना मिशन को बढ़ाते जाते हैं और यकीन और इत्मीनान इतना ज्यादा बढ़ जाता है मक्के के काफिरों के ऊपर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि एक मर्तबा जब नजदीक आते हैं, जब नजदीक होता है कि हाँ अब दावत इस्लाम को उजागर करके लोगों को बता रहा है कि मैं नबी हूं, नजदीक वो अयाम आते हैं तो एक मर्तबा मक्के के लोगों को एक जगह जमा करते हैं, कोहे अबू कुबैस के पहाड़ के दरमियान खड़ा करते हैं और कहते हैं कि ए मक्का वालों तुमने मुझ मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला को कैसा पाया, तो सब एक जबान होकर कहते हैं या मोहम्मद अंतर सादिक, या मोहम्मद अंतर अमीन, ए इब्ने अब्दुल्ला, अब्दुल्ला के बेटा आप तो सबसे बड़े सच्चे हैं, हमने आपसे बड़ा सच्चा कोई दुनिया में नहीं पाया, ए मोहम्मद आप सबसे बड़े अमीन हैं, हमने आपसे बड़ा कोई अमानतदार इस दुनिया में नहीं पाया। तब नबी करीम इरशाद फरमाते हैं कि ए अहले मक्का, अगर मैं कहूं कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर खड़ा हुआ है जो इंतजार कर रहा है कि तुम पर हमला कर दे, तो क्या तुम यकीन कर लोगे? तो अहले मक्का एक जबान होकर कहता है कि ए मोहम्मद, अगर आप ये कहेंगे कि इस पहाड़ के पीछे एक पूरा लश्कर खड़ा हुआ है तो आप तब भी हम आपकी जबान पर और आपके कहे पर यकीन कर लेंगे। कितना यकीन, इतना इत्मीनान, कैसे
اخلاق پیغمبر سے, کیونکہ نبی کریم نے اپنا ہدف ارشاد فرمایا تھا کہ انی بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, کہ میں تو بھیجا ہی گیا ہوں اس لیے کہ مراتب اخلاق کو عظیم مرتبے تک پہنچا دوں, میرا ہدف ہی یہی ہے, انی بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. کیسا اخلاق بیان کیا, کیسا اخلاق تھا آپ کا؟ آپ کا اخلاق وہ تھا کہ ساری دنیا کے اخلاق اس کے پیچھے ہو جاتے ہیں. کیوں؟ اسی لیے تو پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا تھا کہ وَكَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنًا, تمہارے لیے تمہارا نبی ایک الگو ہے, ایک آئیڈیل ہے, ایک نمونہ ہے. کس چیز میں؟ یہ نہیں کہا کہ تمہارے لیے ہمارا نبی, ہمارا رسول فلا چیز میں ایک آئیڈیل ہے, فلا صفات میں آئیڈیل ہے, فلا چیز میں آئیڈیل ہے, فلا چیز میں آئیڈیل ہے, بلکہ یہ فرمایا کانا لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ, تمہاری ساری کی ساری زندگی کے لیے صرف ایک نمونہ کافی ہے. لکم فی رسول اللہ حسنہ, ہر چیز میں ہمارا نبی تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے, تمہارے لیے آئیڈیل ہے. آئیڈیل اس وقت تک ہوتا ہے, بس یاد رکھیے گا ظالم محترم, آئیڈیل اس وقت تک ہوتا ہے کہ جب تک اس سے بہتر کوئی چیز موجود نہ ہو. ہم کسی کو اپنے کسی چیز میں کیوں آئیڈیل بناتے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ اس سے بہتر شخص اس مسئلے میں کوئی ہو ہی نہیں سکتا, اس لیے ہم اسے اپنا آئیڈیل بناتے ہیں. کیونکہ اگر اس سے کوئی بہتر شخص ہوگا تو ہم اسے چھوڑ کر اسے کیوں آئیڈیل بنائیں گے, ہم اسے ہی جو اس سے بہتر ہے اسے اپنا آئیڈیل بنائیں گے. تو اے ظالم محترم یاد رکھیے گا کہ اگر ایک صفات میں بھی کوئی شخص نبی کریم سے بہتر ہوتا تب بھی خداوند عالم یہ حق بیان نہیں کرتا, کہتا ہے کہ نہیں فلا فلا چیزوں میں ہمارا نبی تمہارا آئیڈیل ہے. لیکن یہ نہ فرمانا کہ منتخب چیزوں میں نبی خدا تمہارا آئیڈیل ہے, یہ بتاتا ہے کہ ہر شعبے میں, ہر چیز میں, ہر سچائی میں, ہر چیز میں, ہر صفات حسنا میں نبی کریم تمہارے آئیڈیل ہیں. ان کی ساتھ پر چلو گے, ان کے رکشے قدم پر چلو گے تو ہمیشہ یہتدون ہدایت یافتہ ہو جاؤ گے. یہ نبی کریم کی وہ نبی کریم نے وہ صورت دکھائی ہے, وہ تصویر دکھائی ہے دنیا کو کہ رہتی دنیا اس کا جواب نہیں دے سکتی. کس طریقے سے آپ نے, لوگ ایسے ہی نہیں بولتے کہ اسلام اخلاق پیغمبر سے پھیلا ہے, نبی کریم کے اخلاق سے پھیلا ہے. صرف ایک جملہ نبی کریم کے اخلاق کے لیے ایک جملہ ہی کافی ہے کہ نبی کریم نے انسانیت کو اس کی غلامی سے نکال کر, اس کی غلامی سے نکال کر عبدیت کی منزل پر پہنچا دیا ہے. آپ کہیں گے یہ تو تضاد جملہ ہے, یہ تو تضاد جملہ ہے. کیسا؟ انسان کو غلامی کی زنجیر سے اٹھا کر عبدیت تک پہنچا دیا. یعنی عبد کی معنی کیا ہوتا ہے؟ عبد یعنی بندہ, عبد یعنی ہوتا ہے بندہ, بندہ یعنی غلام. لیکن غلام ہونا اور عبد ہونا میں بہت فرق ہے. نبی کریم نے انسانوں کو غلاموں کی زنجیر سے نکال کر, غلام تھے انہیں غلام سے اٹھا کر عبد بنا دیا, بتا دیا کہ اگر تم خدا کے عبد نہیں بنایا بلکہ عبداللہ بنایا ہے, بتا دیا کہ اگر تم خدا کے بندے ہو کر زندگی کرو گے تو کبھی کسی کے غلام نہیں ہو سکتے. ان اللہ خلق لکم حرا, خدا نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے اور سوائے خدا کے کسی کے غلام بن کر زندگی نہ گزارنا. یہ اسلام کا آئیڈیل ہے, یہ اسلام کی تعلیم ہے کہ اسلام نے کہا ہے چاہے وہ چھوٹا ہو, چاہے وہ بڑا ہو, چاہے وہ کمزور ہو, چاہے وہ عورت ہو, چاہے وہ مرد ہو, چاہے وہ امیر ہو, چاہے وہ غریب ہو, ان اللہ خلق لکم حرا, خدا نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے, کبھی بھی کسی کے غلام بن کر زندگی نہ گزارنا. اور یہ وہ زمانہ تھا جب غلاموں کا دورہ تھا, لوگ جتنے زیادہ غلام رکھتے تھے اتنے زیادہ فخر مباحت کرتے تھے کہ ہمارے پاس اتنے زیادہ غلام ہیں, اتنے زیادہ غلام ہیں, اتنے زیادہ غلام ہیں. تو نبی کریم نے آتے ساتھ ہی اس منطق کو ہٹا دیا کہ خدا نے تمہیں آزاد پیدا کیا, کسی کے غلام بن کر زندگی نہ گزارنا, پہلی چیز. دوسری چیز, آپ جو انسانیت کے بادشاہ بنا کر بھیجے گئے تھے, جو اخلاق کے مجسمہ بنا کر پیدا کیے گئے تھے, جو رحمت کا سرتاج بنا کر بھیجے گئے تھے, وہ نبی کریم, وہ محمد مصطفیٰ زندگی کیسے گزارتا ہے؟ آپ چاہے تو جب آپ نے اسلام کو, آپ کوئی چھوٹے موٹے گھرانے میں پیدا نہیں ہوئے تھے نبی کریم,
जो हम सोचते हैं ना, हम सुनते आते हैं कि हाँ खजूर खाकर जिंदगी गुजारी, ये खाकर जिंदगी गुजारी, ये कुर्बानियां थी इस्लाम के लिए नबी करीम की। आप बनी हाशिम के घराने में पैदा हुए थे, जो चुनिंदा घरानों में से एक घराना था अरब का, यानी मालदार घरानों में से एक घराना था। जनाबे अब्दुल्ला, जनाबे अब्दुल मुत्तलिब, सरदारे कुरैश, यानी इतनी दौलत थी आपके पास कि आपके यहां रोज दसियों ऊंट काटे जाते थे और गरीबों को खिलाया जाता था। इनकी इतना पैसा इजाफी था कि ऊंट काटे जाते थे। ऊंट उस जमाने का यानी फोर व्हीलर कहलाया जाता था, यानी जिसके पास ऊंट होता था वो बहुत मालदार होता था, और दसियों सैकड़ों ऊंट रोज काटे जाते थे, लोगों फकरा में फकीरों को खिलाए जाते थे। ऐसे घराने में पैदा होने के बाद वो जब इस्लाम अपने उरूज पर पहुंच जाता है, जब इस्लाम अपने सरिश्त पर पहुंच जाते हैं, उसके बाद क्या रह जाता है? इतनी दौलत नबी करीम के पास आ जाती है, हर जगह तहफ आते थे, लेकिन इसके बाद भी आप मदीने में एक सुफा, एक चबूतरा था मस्जिद नबवी के पास, वहां पर आकर जो मक्के से मुहाजिर आए थे, मक्के से मुहाजिरीन आकर जिनके पास जो मदीने में ना घर था, ना कारोबार था, ना कुछ था, कुछ था, तो उस चबूतरे में आकर जिंदगी को वहां पर आकर बैठे होते थे। कोई आता था, खाना दे देता था, कुछ पैसे देता था, कुछ कपड़े दे दिया, दे दिया, वरना ऐसे गुजार रहे हैं। वो बादशाह जिसने एक अजीम मजहब की बुनियाद डाली थी और इस्लाम अपने उरूज पर पहुंच चुका था, पूरा मदीना मुसलमान हो चुका था, इसके बाद भी वो मर्द मुजाहिद, वो मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर कहां बैठते थे? उन फकीरों के दरमियान बैठते थे, कोहे जिसे सुफा का, अस्हाबे सुफा कहा जाता था, उन गरीबों के दरमियान बैठते थे। और क्या कहते थे? अना मिस्कीन व जालिस रिंदा मिस्कीन, मैं मिस्कीन हूं और मिस्कीनों के दरमियान बैठता हूं। अना फकीर व जालिस रिंदा फकीर, मैं खुद फकीर हूं और फकीरों के दरमियान बैठता हूं। कि हकीकत में आप फकीर थे? नहीं, आपकी वो खाविंद, आपकी जौजा, आप तो खुद एक अजीम घराने में पैदा हुए थे और मालदार और दौलतमंद घराने पैदा हुए थे। इसके बाद आपकी जो जौजा हजरत खदीजा सलवातुल्लाह अलैहा मलिकतुल अरब के नाम से जानी जाती थी, मलिकतुल अरब यानी अरब की मलिका, इतनी दौलत थी आपके पास, कितनी दौलत थी, कहां गई वो? सब इस्लाम पर सफ कर दी। अखलाक, अखलाक पैगंबर, नहीं ये गरीब है नहीं होना चाहिए, ये भूखा है, ये भूखा नहीं होना चाहिए। गरीबों के पास जाकर बैठते थे, कहा मैं मिस्कीन हूं, चाहते कितनी दौलत थी आपके पास, लेकिन वही आपका तर्ज था कि वो बता रहे थे कि देखो तुम गुलाम हो, तुम गुलाम नहीं दूसरों के गुलाम थे, लेकिन अब तुम अब्द बन चुके हो। जब तुम अब्द बन जाते हो तो हर चीज और हर चीज से बेनियाज हो जाते हो। ये नबी करीम की पहली चीज, दूसरी चीज थी कि आप गरीब पर, गरीबों पर और गुरबा पर दिल से, शफकत से और हर तरीके से आपके काम आते थे। तीसरी चीज, लोगों से दरगुजर करना, ये बहुत सख्त काम है जानी मुझे, बहुत सख्त काम है, हकीकत बहुत सख्त काम है। और जब उस वक्त सख्त तरीन काम हो जाता है जब इंसान बहुत भरे गुस्से में हो और उसके पास ताकत और कुदरत भी आ जाए, भरे गुस्से में हो और ताकत और कुदरत भी आ जाए। खुद को कुफारे कुरैश कितना जुल्म किया नबी करीम पर, नबी करीम इरशाद फरमाते हैं कि जितना ज्यादा मुझ पर जुल्म किया गया है ना, उतना किसी नबी पर जुल्म नहीं किया गया, किसी नबी पर जुल्म नहीं किया गया। वो जमाना था मक्के का, इस जमाने में ऐसे माशरे में आपने कितनी सऊबतें और मुसीबतें बर्दाश्त की है ना। मगर जब वो सूरत याद कीजिए, जब फतेह मक्का आ जाती है, जब फतेह मक्का होती है, मक्का फतेह हो जाता है, काफिरीन का जो जहां गढ़ था मदीने से बगैर एक लड़ाई किए मक्का फतह हो गया। मक्का फतह होने के बाद अब देखिए कैसे दरगुजर, किसे कहा जाता है दरगुजर। अब नबी करीम खाने काबा का दरवाजा पकड़े हुए हैं, सब सारे कुफारे मक्का काबे के सामने खड़े हुए हैं, और नबी करीम ने अब जब काबे से बहादुर शरीफ लाते हैं, काबे का दरवाजा पकड़ा, अब सारे मक्के के लोग थर थर कांप रहे हैं, सबके पैरों से जमीन खसकती जा रही है कि अब मोहम्मद क्या करते हैं, हम वो हैं जिसने जिंदगी भर मोहम्मद को अजियतें दी, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर
मुश्किलात और उनके लिए दुनिया को तंग कर दिया। अब जरूर हमारी जिंदगी का आखिरी दिन है। सोचिए, जब इस इंसान गुस्से में होता है और जब उसके पास कुदरत होती है, ताकत होती है, पावर होता है, तो हकीकत वो कभी दरगुजर नहीं कर सकता, कभी नहीं करेगा। वो जरूर, और उसका हक भी बनता है कि वो बदला ले। नबी करीम ने इरशाद फरमाया, या अय्युहा मक्कीयून, अहले मक्का, तुमने मेरे साथ क्या सलूक किया? सब ने कहा कि ऐ मोहम्मद मुस्तफा, हमने तुम्हारे लिए दुनिया को तंग कर दिया था, हमने तुम्हारे ऊपर बहुत मुसीबतें और बहुत सारे जुल्म किए। अब नबी करीम इरशाद फरमाता है कि तुमने मुझे कैसा पाया, तुम मुझसे क्या चाहते हो? तो लोग कहते हैं कि हम तो आपसे सिवाय दरगुजर के और कुछ नहीं जाते, हम अगर हमारी जिंदगी को बख्श भी दिया जाए तो हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत है। तो नबी करीम इरशाद फरमाता है कि अंतुमुत्तलका, जाओ तुम सब के सब आजाद हो, आज ये मक्का मेरा है, आज फौजें मेरी हैं, आज ताकत मेरे पास है, इसके बाद भी अंतुमुत्तलका, तुम सब के सब आजाद हो। ये नबी करीम, आज ताकत है, मक्का आपके हाथों में है, लेकिन आपने एक नसीहत इरशाद फरमाई जो सारी दुनिया के लिए नमूने अमल है। आपने इरशाद फरमाया, देखिए तज़किया नफ्स आपने आखिर से लेकर, शुरू से लेकर आखिर तक तज़किया नफ्स और रूह की पाकीज़गी के जो तरीके बताए हैं आपने, इरशाद फरमाया। जो लोग थे वो जंग करके आए थे ना, जिहाद करके आए थे, थोड़ी बहुत तो झड़पें हुई थी। उसके बाद इरशाद फरमाते हैं कि ऐ लोगों, ऐ मुसलमानों, तुमने बड़ा जिहाद किया, बहुत जख्म बर्दाश्त किए, बहुत सारे खून बहे और कई लोगों की शहादत वाकई हुई। ये जो तुम बर्दाश्त करके आए हो ना, हाजा जिहाद उन असगर, ये जो तुम तलवार चला के आए हो, खून बहा के आए हो और अपने जख्मी लेकर आए हो, हाजा जिहाद उन असगर, ये जिहाद असगर था। लोग परेशान हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, भाई ये जिहाद असगर है, ये हमारा खून बहा, हमारे अजीज शहीद हो गए, हमारा घर लुट गया, हमारे पैसे चले गए, सब खत्म हो गया, और इसे कहते हैं ये जिहाद असगर है। जब ये जिहाद असगर है, या अल्लाह, तो जिहाद अकबर क्या होगा? नबी करीम ने इरशाद फरमाया कि जो तलवार से तुम जंग करके आए हो, ये जिहाद असगर है। दुश्मन के साथ जो जंग करके आए हो, वो जिहाद असगर है। अब जिहाद अकबर करना बाकी है। अब लोग डर जाते हैं, जिहाद अकबर क्या है? किसी ने आगे बढ़ के पूछा, या नबी अल्लाह, ये जिहाद अकबर क्या होता है? नबी खुदा ने इरशाद फरमाया, अपने आप से जंग करने का नाम जिहाद अकबर है, दूसरों से जंग करने का नाम जिहाद असगर है, खुद अपने आप से जंग करने का नाम जिहाद अकबर है। यही करके बताए कितना सख्त है, पावर होने के बाद, कुदरत होने के बाद खुदा को बख्शने, ये जंग करके बताई नबी करीम ने। इस तरीके से खुद से जंग की जाती है, अपनी ख्वाहिशात को, तुम्हारा दिल करता है बुराई करने का, उसको उससे जंग करो, लड़ो, ये जिहाद अकबर है। तुम्हारा दिल करता है हराम चीज खाने का, उसको जंग करो, उसको मारो, अपने ख्वाहिशात को दबाओ, इसका नाम है जिहाद अकबर। अपने आप को मजबूर करो अच्छे काम करने पर, इसे कहा जाता है जिहाद अकबर। सुबह नमाज का वक्त हो गया, दिल नहीं कर रहा उठने का, लेकिन अपने आप को मजबूर करो उठने पर, इसे कहा जाता है जिहाद अकबर। ये नबी करीम के छोटे छोटे वाकयात है ना, यह हमें इंसानियत का दर्स देते हैं, हमें जीने का सलीका बताते हैं। और परवरदिगार आलम से यही दुआ है कि खुदावंद आलम हमें इसी नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमा। खुदाया हमें तौफीक अता फरमा कि अपनी आबरू, अपनी इज्जत, अपनी जान माल को नबी करीम के ऊपर फिदा और कुर्बान कर दें। इलाही हमें